फिटनेस योगा में आज आपका फिर से स्वागत है। मैं योगाचार्य श्याम सुंदर शर्मा आपके लिए एक विशेष नए टॉपिक के साथ स्वास्थ्य संबंधी टॉपिक, बदलते हुए मौसम के साथ खांसी का। इस बदलते हुए मौसम में खांसी हो जाती है, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो, खांसी किसी के भी हो, इतनी कष्टदायक होती है जिसकी कल्पना नहीं कर सकते हम। जिस व्यक्ति को खांसी है उससे पूछ के देखिए उसका क्या हाल होता है। कुछ भी ले लो, कोई भी दवा ले लो, ठीक नहीं हो पाती। और मैं डॉक्टर की जहाँ तक बात करता हूँ, एक सही मायने में डॉक्टर वही होता है जो खांसी ठीक कर दे। किसी डॉक्टर की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन बड़ा मुश्किल काम है। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि खांसी होती क्यों है। खांसी होती है हमारे फेफड़ों में कफ जमने से, गले में कफ जमने से। कफ की मात्रा अधिक होती है तो हमारे फेफड़ों के छिद्र रुक जाते हैं। हमारा शरीर खांसी कर करके उन फेफड़ों के छिद्र को खोलना चाहता है, और जब तक वो खुलते नहीं हैं तब तक खांसी आती रहेगी। कितनी कितनी दवाइयाँ लेते हैं, कितने कितने सिरप पीते हैं। बच्चों को तो बड़ी सोच समझ के हमें दवाई लेनी पड़ती है। किसी भी दवाई को हम बच्चे को देने से पहले सोचते हैं। तो खांसी के लिए क्या किया जाए? सबसे पहले तो आप एक तो ठंडी चीज़ें, चिकनी और ठंडी चीज़ें, इनका दोनों का मेल मत करिए। अगर आपने चिकना खा लिया और पानी पी लिया तो खांसी हो जाएगी। मूंगफली खाई और मूंगफली का सीजन है, मूंगफली के बाद पानी पी लिया, खांसी हो जाएगी। गरम रोटी खा के ठंडा पानी पी लिया तो आपकी खांसी हो जाएगी। तो इन चीज़ों से बचें पहले, और उसके बाद अगर खांसी हो जाए तो उसके बाद क्या करें। मैं आपको छोटे छोटे उपाय, जो आपको घरेलू उपाय होते हैं, वो बताता हूँ जो आपके घर में ही है। खांसी के लिए काली मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च ले लें, पीस करके और गुड़ में मिला करके उसको चूसें, गोलियाँ सी बना लें उसको, काली मिर्च और गुड़ की, बहुत बढ़िया लाभ मिलता है। और छोटे बच्चे को खांसी हो जाए तो उसमें थोड़ा सा अदरक का रस निकाल लें और उसमें शहद मिला के, असली शहद हो, उसको मिला करके आप लीजिए, खांसी ठीक हो जाएगी। और रात को सोते समय, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो, हमारे छाती के ऊपर और पीछे पीठ के ऊपर सरसों का तेल, अगर कच्ची घानी का हो तो बढ़िया है, नहीं तो कोई भी तेल मिलता है आप सरसों का ले लीजिए। प्रयास करें कि शुद्ध मिले। कच्ची घानी के कई ब्रांड आते हैं, मैंने पतंजलि का यूज़ किया है, वो ठीक है, तो आप वो ले लीजिए। गरम करके थोड़ा सा नमक डाल लीजिए और गरम गरम जितना सहन कर सकते हैं छाती पे और पीठ पे लगाएं। बलगम फेफड़ों में से निकलना प्रारंभ हो जाएगा। और ऊपर से गर्म पानी पिएं। दिन में 3 से 4 गिलास गर्म पानी पिएं, आपके फेफड़े शुद्ध होने लग जाएंगे। और हल्का खाना लें, आहार बढ़िया लें। भोजन के 1 घंटे बाद पानी पिएं। और एक और उपाय, आजकल सर्दी का सीज़न है, ये फल तो आपने देखा होगा, अमरूद, जामफल, गुआवा, न जाने कितने नाम है इसके, बड़ा ही अमृत फल है। इसको थोड़ा कच्चा है, ये थोड़ा सा फिर भी हल्का सा पका हुआ है, हरे रंग का, थोड़ा सा टाइट हो, उसको आग में भून करके, गैस की बजाय अगर कोई तंदूर या भूबल मिल जाए, जैसे राख है, उसमें भुने तो ज़्यादा बढ़िया, मंदी आंच में, जैसे थेपड़ी होती हैं उसमें, उसकी आंच में अगर इसको भुना जाए और उसको खिलाया जाए, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट मिलता है। सेब का सीज़न है, सेब को भी हम भून करके, थोड़ा कच्चा सेब हो उसको भून करके आप उसको खिलाइए, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। और एक और मैंने इसका रिजल्ट बहुत अच्छा पाया है, ये कंठामृत, पतंजलि की एक गोली आती है, इसको मुंह में रखने से, चूसने से ही खांसी ठीक हो जाती है। इसका भी सेवन कर सकते हैं। और कुछ प्राणायाम अवश्य करें, श्वास को भरें, इससे आपके फेफड़े शुद्ध हो जाएंगे। भस्त्रिका प्राणायाम। लेना छोड़ना, डीप ब्रीदिंग। डीप ब्रीदिंग से हमारे फेफड़े शुद्ध होते हैं, ऑक्सीजन का लेवल पूरा मिलता है। यदि पीपल के पेड़ के नीचे बैठ करके आप करते हैं तो बहुत बढ़िया। चाय भी पिएं तो आप अदरक वाली पिएं,
और अदरक के साथ कम से कम, पहली बात तो चाय पीनी नहीं चाहिए, लेकिन अगर पीते हैं तो अदरक अवश्य डालें। कुछ लोग छोड़ नहीं सकते। तो इन छोटी छोटी चीज़ों से आपके घर से ही आप अपनी बीमारी को ठीक कर सकते हो, व्याधियों को ठीक कर सकते हो। अगर हमारी बात से कुछ आपको फ़ायदा होता है या अच्छी लगती है तो आप लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें, अन्यथा नहीं करें। आप कोई विशेष टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट में लिखें, हम उसको बनाने का प्रयास करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।